जिनको स्नोरिंग स्लीप एपनिया है, गले गड़बड़ी है, पुराना नजरा है, कफ कोल्ड है, रेस्पिरेटरी सिस्टम वीक है, रात को सोते समय बहुत खर्राटे आते हैं, थायराइड की प्रॉब्लम है, टॉन्सिल बार बार हो जाते हैं, ये पॉइंट भी दबाना। अब देखो, जो आसन के साथ कर सकते हैं वो तो आसन के साथ करेंगे। मंडूकासन, शशकासन, योग मुद्रासन, अर्धमत्स्येंद्रासन, वक्रासन को मुखासन के साथ बैठ करके, लेट करके पवन मुक्तासन, उत्तान पादासन, नौकासन, संतुलन आसन, सेतु बंधासन, पादांगुष्ठ नासा स्पर्शासन, सर्वांगासन, हलासन के साथ, शीर्षासन के साथ करें। जो बैठे बैठे करते हैं साथ साथ कपालभाति भी किया करें। तो जिनको बैठ करके करना है वे पूज्या साध्वी देवश्रुति जी का अनुसरण करेंगे, बैठे बैठे कपालभाति करेंगे, बैठे बैठे अनुलोम विलोम करेंगे, बैठे बैठे बाह्य प्राणायाम करेंगे, उज्जाई करेंगे और अपना पॉइंट भी दबाते रहेंगे साथ साथ। ऐसे ही किसी को कोई बड़ा रोग नहीं है तो 5-5 मिनट सारे ही पॉइंट दबा लीजिए। हार्ट का पॉइंट, पेनक्रियाज का पॉइंट, किडनी का पॉइंट, कान का पॉइंट, आंखों का, फेफड़े का, थायराइड का, गले का, पेट का, ये पॉइंट। फिर जिनको दर्द है वो पीछे वाले ये पॉइंट दबाना, जिनको इनफर्टिलिटी है वो ये दबाना। संतति सुधा यौवनामृत, पुरुषों के लिए, लेडीज के लिए संतति सुधा और नारी कांति, दशमूल, छोटे छोटे उपाय अपने। अब जिनको इनफर्टिलिटी के साथ साथ किसी को अब बवासीर भी रहती है तो यही पॉइंट दबा लीजिए, आपको अतिरिक्त कोई दवाई करने की जरूरत नहीं। ये पॉइंट ऐसे तो एक्यूप्रेशर के साथ कीजिए। अब हार्ट के ब्लॉकेज है, मैंने 2 महीने में हार्ट के ब्लॉकेज को रिवर्स किया, 2 महीने में पेसमेकर से बचाया, 2 महीने के अंदर मैंने लोगों को बाईपास से बचाया।